इंजन करंट कर रहा है लेकिन गाड़ी जो है वो स्टार्ट नहीं हो रही है। टोयोटा यारिस 2010 मॉडल गाड़ी है। जब इसकी चाबी घुमाते हैं, क्रैकिंग की पोजीशन पर लेकर जाते हैं तो इसकी जो चेक इंजन लाइट है ना वो मीटर में ब्लिंक करने लग जाती है। इस गाड़ी में फॉल्ट जो है वो आपके साथ अभी शेयर करते हैं। ये भी आप इसकी इंटीग्रेशन रिले देख रहे हैं। राइट साइड पे जो इसका बड़ा कनेक्टर है उसमें येलो वायर है, ग्रे वायर है, वाइट वायर है और ब्लैक वायर है। येलो वायर में EFI से करंट है फ्यूज़ से। ग्रे वायर में जो है ना ECM से कंटिन्यूटी आ रही है। ग्राउंड वायर में जो है वो वाइट वायर में जो है ग्राउंड है। और ये जो मोटी ब्लैक वायर देख रहे हो इसमें जो है ना EFI रिले का आउटपुट करंट इसी में जा रहा है। ये जो मोटी वायर आप देख रहे हो ना, ये EFI रिले से आउटपुट जो करंट है ना वो कंप्यूटर में जा रहा है। ये करंट जो है ना मिस था, वायर जो है ना रास्ते में ब्रेक थी। कंप्यूटर पे ही काले तारा ना करंट ना दिया बैटरी तो ब्रेक ले रहा है।